हेलो व्यूअर्स, कैसे आप सब लोग। मेरा नाम है रिकी, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे इलाहाबाद हाई कोर्ट एआरओ के रिजल्ट के बारे में। तो रिजल्ट इसका आ चुका है, आप लोगों ने रोल नंबर भी ला लिए होंगे। जिन लोगों का सिलेक्शन हो गया उन लोगों को बहुत बहुत बधाई, और जो लोग डिस्क्वालीफाइड हो गए हैं वो लोग हताश ना हो। आगे बहुत सारी वैकेंसीज आने वाली हैं, आप लोगों का इसमें नहीं तो उसमें हो जाएगा। फिलहाल कट ऑफ की अगर बात करते हैं तो कट ऑफ इसमें गई है 159 के अबव, क्योंकि बहुत सारे कमेंट्स आई थी मेरे वीडियो पे जहाँ पे बताया कि 156-157 नंबर पर उनका सिलेक्शन नहीं हुआ है। यहाँ पे सामान्य वर्ग की बात कर रहा हूँ मैं सिर्फ, तो 159 के अबव कट ऑफ या 159 के आसपास कट ऑफ रही है। तो यहाँ पर एक सोचने वाली बात यह है कि इसमें 7 से 8 गुना लोग बुलाए गए वैकेंसी के हिसाब से, तब इतनी कट ऑफ लगी है। अगर यही 3 गुना लोग बुलाए जाते, जैसे यूपी पीसीएल ऑफिसर असिस्टेंट पे हुआ था, अगर 3 गुना लोग बुलाए जाते तब कितनी कट ऑफ जाती। तो खैर यहाँ पे बात करते हैं टाइपिंग टेस्ट आपका कब होगा। तो टाइपिंग टेस्ट देखिए इसका 10 से 15 दिन में स्टार्ट हो सकता है। अगर पिछले रिकॉर्ड की बात करते हैं, जैसे यूपी पीसीएल ऑफिस असिस्टेंट की बात करते हैं, तो 22 दिसंबर को इसका रिजल्ट आया था यूपी पीसीएल ऑफिस असिस्टेंट का, और 8 जनवरी को इसकी टाइपिंग लग गई थी। अगर आप बात करते हैं जूनियर असिस्टेंट के बारे में, जो 2016 की वैकेंसी थी, उसकी भी टाइपिंग लगभग 15 दिन के अंदर स्टार्ट हो गई थी। और अगर आप कहते हो कि इलाहाबाद हाई कोर्ट ग्रुप सी की वैकेंसी की जो टाइपिंग थी वो देर में स्टार्ट हुई थी, तो इसमें कुछ विवाद हो गया था, इसलिए उसकी टाइपिंग देर में लगी थी। तो आप लोग ये मान के चलिए कि टाइपिंग आपकी जो है 15 दिन के अंदर लग जाएगी, अगर आचार संहिता का कोई हस्तक्षेप नहीं होता है तो। और यहाँ पे बात यह है कि कुछ लोग डर रहे हैं कि जो लोग कट ऑफ के आसपास हैं और क्वालिफाइड हैं तो उनका क्या होगा, क्योंकि 7 से 8 गुना लोग बुलाए गए हैं वैकेंसी के अनुसार, लेने तो उनको 277 ही है, तो बहुत लोग छटेंगे भी। तो ये बात भी सही है, आपका डर भी जो है यहाँ पर सही है। तो आप लोगों को क्या करना है कि आप लोग टाइपिंग पे बहुत विशेष ध्यान देंगे, क्योंकि टाइपिंग में आपको 95% एबव नंबर लाने पड़ेंगे, तब जाके आप कहीं सेफ जोन में रहेंगे। और टाइपिंग के लिए आपको एक्यूरेसी और वर्ड दोनों मेंटेन करने हैं, क्योंकि ये दोनों आपके मैटर करती हैं। तो आप लोग टाइपिंग पे विशेष ध्यान दीजिए, टाइपिंग पे आप ज़्यादा समय दें, क्योंकि अब आपका सिर्फ टाइपिंग ही खेल है। अब आपका जो सारा खेल टाइपिंग पर ही होगा, ठीक है। आपने जो नंबर गेन करने थे आपने नंबर गेन किए, अब आपको टाइपिंग पे विशेष ध्यान देना चाहिए, ठीक है। टाइपिंग के लिए आपको बहुत ज़्यादा समय देना पड़ेगा, जितना आप समय दे सकते हो उतना समय दें, क्योंकि टाइपिंग से ही आपका सिलेक्शन होगा। बहुत सारे लोग, मेरे मित्र लोग जो हैं, जो बहुत ही डिसअपॉइंटेड हैं, क्योंकि उनका सिलेक्शन नहीं हुआ, उनके अनुसार उनके नंबर अच्छे थे। तो कोई बात नहीं है, और सारी वैकेंसी आने वाली है, आरओ की ही वैकेंसी भी आने वाली है, और जूनियर असिस्टेंट की वैकेंसी बहुत सारी संख्या में आने वाली है। तो आप लोग उसके लिए प्रिपेयर रहें। तो कहीं ना कहीं तो सबका हो ही जाता है, जो लोग तैयारी करते हैं, ऐसा नहीं है कि कोई हताश होकर रह जाए, ठीक है। और एक बात है कि मैंने आपके मनोरंजन के लिए ही व्लॉगिंग स्टार्ट की है, जिसके 2 व्लॉग आ भी चुके हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप लोग व्लॉग देखिएगा, आपको अच्छा लगेगा। और अगर आप नए हैं, चैनल पे पहली बार आए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। पड़ोस में बेल आइकन है, उसको भी प्रेस कर दीजिए, जिससे आपका वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।